ते पे खलोते नजर पे खड़े ये तो मैं हुन तल्ले हाथ मारे समझ ही ना आई आंदी अगे पीछे ही तो दिठा जा करो जालमो देखना कुछ पता लगदा है ओए होए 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 चल मैं दवाई चाहिए ने दवाई लेने आ यार हो मार का एक काम बर्बाद की थी पैंद एक गर्मी अस्सलाम वालेकुम टू आल संगात क्या हाल जनाब ठीक ठाक हो उम्मीद करें ना मेरे सारे भैन भरा ठीक ठाक हो अल्लाह पाक सारे भरावां दे माल जान इज़्ज़त आबरू हर शे दी हिफाजत फरमावे। आज मैं मुखातिब हाँ उन्होंने दोस्तों के नाल के जेड़े अपने हथ दे नाल काम करेंदे फार्मिंग किसी किस्म की करेंदे पे होवन मेन मकसद है कि हलाल रिज़क दी चाहे बकरियां भेड़ां गाय भैंस ते जोड़ी चीज़ भी होवे हलाल रिज़क ते वो आदे ना तेन के पता दर की कीमत दा तेन मुख जो संगा ढही गई जेड़ा सादा दोस्त यानी कि सादे यार कह वेले असां भी यार जेड़ा ना फुरतरी मारी बैठे होने ते मुलाजिम नु आदे यार ये कर जा ते कर चा ते जेड़े सादे दोस्त बैठे रहने नो तो वक्री गल ते जेड़े हथ नाल करेंदे ना इस गर्मी ते इस टैंपरेचर दा उन्हां नु पता उसी ते उन्हां दे रिज़क दी जिस टाइम वीडियो बनी खलोती होवे ते वो खास करके जानवर दा रेट मंगी पे होवे ना ते वाजेले तले दोस्तां दे कमेंट्स आंदे ना तो उस टाइम उस्ताद जी अगे हुण दे पाओ ये जेड़ा पानी निकला पिया ना इस डबल पानी निकलदा है ठीक हो गया वत खसारे नुकसान ये भी काफ़ी सारे थी हुण जनाब एक नवा कट्टा खुल गया 1 लाख रुपए का नुकसान हो गया 1 लाख रुपए का मिस्सा परचेज किया तो तकरीबन ये मिस्से का मन हो से ना 90 मन उसी तकरीबन लेबर डाले का किराया उस मिस्से की परचेजिंग जो जट्टां नूं पैसे देते हैं 1 लाख रुपए का ये स्टाक आई 1 लाख रुपए का स्टाक खराब हो चुका है मिस्सा खराब हो गया जनाब तो अज दूसरा दिहाड़े मेरी ये सिचुएशन है मुलाजिम शुदा माल तो फिर फारग नहीं थी तो कें वेले नाल उसनूं मैं लाई रहना वो देखो हुण आखिरी चारा पाया शाम वाला जेड़ा कल गिद्धे मैं तुहानूं दिखवाना मूंगियां वज जनाब निकलन लग गई तो वात अल्लाह के हुक्म नाल मिस्सां दी बहुत अच्छी क्वालिटी आ गई है दोबारा तो कल जनाब असां 2 एकड़ का मिस्सा परचेज किया है ये वाला तो मिस्से की क्वालिटियाँ चेक करो छड़क सी उस्ताद छड़कदा बहुत ज़बरदस्त क्वालिटी है और कोई बंदा महसूस न करे सी कि इस मिस्से दे कि इस मूंगी दे बारिश आई आई ये चेक कर ना ठीक है तो शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह जेड़े बारिशों तो पहले वाले हैं उन्होंने तो थोड़ी जी हेरो फेरी है जी हुण निकलते वे दिन खास कर वो मिस्से माशाल्लाह बहुत अच्छे हैं ये तकरीबन हो सन कोई 30 मन है 30-32 मन ये अस राती 2 एकड़ के 30-32 मन निकला है कुटर वगैरह ये को नहीं निकला छोटी छोटी मूंगी आई रेत की जाई बड़ा ज़बरदस्त और बड़ा खूबसूरत मिस्सा निकला है चेक करो जी ये राती परचेज किया राती जड़ा ना लेबर ला के गई है तकरीबन 8-9 बजे ये जड़ा इत्थे पियाउंदा हुण छे कित्थे सट है इनू इहदे जड़ा तां होर मजीद इहदे कारण है लेकिन जड़ा ना मैदे पानी वो कड्डी खलोते जिस टाइम बारिश का पानी वड़दा ना ये रंग थी वैंदा ये दे पे ये सबर हुण दिखाए ये शै विच निकलदी है ठीक है। अच्छा ये बड़ा गर्म होंदा है तो इसमें जिसले पानी लगता है ना तो ये चंग्याड़े निकल पैन तो सारे मिस्से दे यार कोई चंग्याड़े निकले पैन असां जनाब इसमें हुण के करेंदे पे ये दंदाली तो वह त्रिंगल शरीफ ये त्रिंगल दे नाल जनाब ये दे पे ये जिवें इसनूं असां आखदे अपनी ज़बान दे कापी देने पे बार बार इसनूं कापी दित्तियां ने ते कापी दे दे के ना इसनूं उत्ते सटेंदे आने इस दे विच जनाब चिट्टा पानी भी तुहानूं नज़र आसी ये देख गिनो ठीक है ये देख उस तो इलावा जनाब ये भी नज़र आसी ये हुण फुल गिला पी है ठीक है इनू त्रिंगल दे चाह के ना इस ढेरी दे इवें करके सटेने ठीक है इसनूं ताकि हवा वगैरह लगती आवे और जड़ा ये चिटापड़ बना पी तो ये चिटापड़ भी उदा वजे ये काफ़ी सारा मिस्सा है तकरीबन 90 मन मिस्सा 92 मन ये काफ़ी सारा ख़राब हो चुका है लेकिन शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह सारे कोल बकरियां कोने बकरियां नूं ऐसा मिस्सा खवाउण वास्ते थोड़ी जी दुश्वारी पेश आंदी है फार्मर नूं सारे कोल भेड़ां हैं सर्दियां दे विच असां इस मिस्से नूं सारे सुकावना है सुका के वत जनाब इन सुकायसा मैं आप ये हुण इतमाद नहीं करना किसी लेबरी दे उत्ते इनू मैं फुल सुकायसा इन सुका के वत लेबर लैसा उस मिस्से दे विच सारे दे विच ये मिस्सा मिक्स करसा ये मिक्स जिसले थी वैसी तो वत जड़ा इन्हू जानवर खा गए सन क्योंकि हुण माशाल्लाह ज्वार की दूसरी कटाई वत शुरू थी गई है ज्वार का चारा ही मैं अपने दोस्तों को दिखवा देना तो हुण लूसण दे विच काफ़ी जड़ी बूटियां लगाई कोई कुदू कपीने तो कोई ज्वार दे विच जड़ी बूटियां काफ़ी थी गई दूसरा लो है दूसरी कट है तो उस तो इलावा जड़ा सवांक वगैरह काश्त किया से ज्वार तो गुआरा वो अल्हम्दुलिल्लाह दूसरी खाद पै गई है स्प्रे वगैरह कीड़े वाली थी गई है तो वो इंशाल्लाह थोड़े दिनों बाद उन्होंने कटाई शुरू थी वैसी तो ये देख गिनो बिल्कुल लश ग्रीन चारा ये जी ज्वार आई ना उस्ताद ये तो मैं बीज ना बना सका बहुत महंगा बीज आई और बहुत कीमती ज्वार आई तो इस रोटी में बड़ा जानवर शौक के नाल खांदा है तो जानवर माशाल्लाह खावन तो लगे खलोते देख गिनो चेक करो तो थोड़े दिनों बाद जिस टाइम सवांक तो गुआरा तो वो चारा ले आया ना तो बात सारी मिस्से की लागत और सैले की लागत थी वनी बहुत कम क्योंकि रकबा अस फारे करके देवना है
अगू कणक कड्ढनी चारे कड्ढने सर्दियां वाले ते वो रकबा सारा फारिग करने तकरीबन 2.5-3 एकड़ ते वो जिसले चारा तैयार थी गया ना तो बस आदि मिस्से की लागत जी है बहुत कम थी वजनी है ये इन यार हर टाइम बच्चा ना पियो सी। अच्छा ये जितना हुण खानियां पईयां मार्का ये वत कढ़ के असां मिस्से दे विच सटेंदे पए क्योंकि गर्मियां दे विच इन्हां नूं खवावना पौंदा है बड़ा नाज़ां दे नाल ते ये बचा सटेंदियां। जिस टाइम सर्दी आसी ना तो सर्दी दे विच सिर्फ ये जी मोटी लकड़ बचाए बकाया वात इन्हां मैं दोबारा खवैसा उस मिस्से दे विच मिक्स करके। सर्दी दे विच भेड़ दे विच नखरा वगैरह नहीं होंदा, गर्मी दे विच क्योंकि इसकी शौक होंदी है ते इसकी जिहड़ी चाहत ते चॉइस होंदी है तो वो होंदी है सब्ज़ चारा ते असां देंदे पए इहनूं खुश्क चारा ते इस करके जिहड़ा ना ये थोड़ा जिहा नखरा शखरा करेंदियां बचा सटेंदियां ते वो बात करेंदे जिस टाइम थी वैसी ना सर्दी शुरू थी सी सर्दी दे विच बात इन्हां दे नखरे मखरे जिहड़ा ना थी वैसे खत्म होए। अल्लाह बड़े धूं निकलते पैन मार्का चेक करो तो अल्लाह दी जात चल इत्थे के करेना तू अल्लाह करे शाला किसी दोस्त का ना मिस्सा खराब ना थी वे ये मिस्सा जिस टाइम खराब थी वेंदे मार्का एक तो इं सुहा थी वेंदी है दूजे नंबर तो ना विच बंदा खलो नहीं सकता इं महसूस थी कि बंदा आदे भा दू ताज़ा ताज़ा कोई शै पकदी लाओ चा या पानी गर्म करके लाओ चा तो हद उत्ते नहीं लाया थी तो ये मिस्सा इतना एक टंपरेचर ना पैंदा मूंगी का मिस्सा तो इस करके जनाब ना ये गर्म थी वेंदे बहुत ज़्यादा पर जियां ये हवा फिरदी आसी समझो ये जिस टाइम ठर गया ना ये टंपरेचर खत्म थी गया तो समझो मिस्सा काफ़ी सारा खुश्क हो गया सुक गया ठीक है। तो इन यार जनाब मेरे परसों का लगा होया ये पासा मैं सुका गया था मार्का इस पासे का मैं इस पासों वाड़ा खोला ये वाड़ा खोल के उतने तक मैं खिलारा है ठीक है। ये दू वाला खिलार के ये सारा चाह के वाते उत्ते गया पिए हुण बची पई है परली चुंड उस चुंड के नाल मजीद मैं इसनूं वत जिं वो उत्थे टक लाई पिया हुई टक ला के मजीद इसनूं सारे नूं मिक्स करे इत्थों वाला मिक्स करके ते वाते सारा चाह के तुस दूते सटसा वत जड़ा ना ये इंशाअल्लाह बेहतर थी वैसी। और सर्दियों के विच जिस टाइम छाणने दी टपसी ना काफ़ी सारा इस जड़ा ये धूड़ ते आटा वगैरह तो इंशाअल्लाह निकल वैसी तो बस सादा मिसा खवावण के काबिल थी वैसी। समाधो ना दिठा ने वाल शालों तो कगियां शगियां मार के धा धो के ते वह सफाइयां करेंदे थे सादे पानी निकले खलोते सैले देखो ये सैले टोटल बच गए तो ये हम डेली बेसिस उत्ते तकरीबन 3 बजे 3:30 बजे अस इन्होंने पहने होने तकरीबन 2 मन सादा डेली का जितनी लागत है जिस टाइम सादा ओ पर सामना लश ग्रीन नज़र आती पी यार भला तो इन यार इस तू वड्डा माशाअल्लाह उदे 1 एकड़ तैयार है वो ज्वार तो बाद इंशाअल्लाह उसनूं हाथ लग वैसी इसनूं असां साडी कोशिश है कि थाई इसनूं रख देना चाहिए कि सादा चारा शुरू थी वने ताकि साडे जानवर भी कमज़ोर न थी वन अगले महीने ब्रीडर छुटना तो दूजे नंबर तो यही बच वने ये सर्दियों वास्ते बहुत कीमती शै और बड़ा मज़ा करे सी। अली और को अपना जड़ा ना पता नहीं कि ओ भाई कई चाह के कि मैं पिए डैम वाला पानी तो नहीं कढू केड़े पासे तू इं कर जरा निक्का कुंगरा घेन के आए उसनूं इत्थे छोड़ के घेंदा ओनूं उत्थे छां उत्ते बांध उस दे को पानी रख चल आज मार्का अल शैक्सन जर्मन शैफर्ड होंदे कि अल शैक्सन होंदे इन यार क्रास मरास दे गुलरवंश आए फतेहपुर दे विचों ते उसकी हुण असां खिदमत करनी है तो वो असां अपने जानवरां दा सिक्योरिटी डॉग बनावना फ्यूचर दा ते सिखलाई उसनूं देवनी है। सादे कोल सिक्सी तो औखी गल है लेकिन ये है कि राखी वास्ते कुत्ते बहुत अच्छे होंदे ये जनाब अज दी हाँ मार्का सूरत हाल तो मजीद तुहानूं मैं अपने पानी दिखावां जा देख गिनो हर टाइम हाँ मोट दे विच रहिंदा है डॉक्टरां कोल वञो ना तो हर मरीज आदे यार मेरा हाँ बड़ा सौड़ा मेरा हाँ बड़ा सौड़ा है वो पानी जिसम का पूरा ही नहीं पिया थींदा इतना पानी जिसम के निकलता पिए सवेरे तू चाह के शाम तक 2 जोड़े असां कपड़ा दे चेंज करें कपड़ा नाल कैं वेले बंदा धा ही गिंदा उस दे बावजूद ही पानी दे गिनो असर तो कम बहुत सारा टप गया शाम थी बना लिए तो पानी दे गिनो इतना हबस हो चुका है ना अल्लाह दी ज़ात रहम करे तो बड़ी चस आंदी पई है जिंदगी नूं इंजॉयमेंट हो रही है फिलहाल मिसा कर रहा है असा नहीं मता गए असा इंजॉयमेंट करें पे मिसा करें पिए बार बार कैं वेले इधे करें तो कैं वेले उदे करें असा इनू खिंडा खिंडा के सारी इंजॉयमेंट सही समाधो ना जनाब इन्होंने मैं तो दुध वास्ते फलों शायद छुड़े पैन नहीं पक्का करके बने दे वदन समाधो ने जनाब चारा इन्होंने पा छोड़ा मिसा इन्होंने पौना हम शाम टाइम तो तकरीबन इन्होंने तो चारा ही बहुत थी माशाल्लाह रजियाँ खलोती वंडा बकाए दे विच वंडा ही शायद कि चारा बचा गई साफ सही से वंडा पे वैसे हाँ मलकी होए सफाई शुरू अच्छा बस ठीक है ये कि निकली आओ ये नानी वाली ले ली वो खोला ने अच्छा वो परली ले ली पेचोस लगे वह काली मुँह वाली देखण देखो परेशान नहीं बैठी उस ले ली थोड़ा इधे ढकिया ला ला उस ताज पानी भी को ना पीता उसिया इया ले ली सावण की जी ब्रीड होंगी है ना साढ़े एक ले ले चबली मार सटी आई तो मैं ब्रीड घेन के ना तो बड़ा जड़ा ना तंग हाँ सावण हाड़ ते सावण की ब्रीड
ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਸ਼ਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਇਹਦਾ ਮੁੱਲ ਵਾਲੀ ਬੇਨਾ ਭੇਦ ਬੱਕਰੀ ਨਾ ਗਿਨੇ ਜਿਹੜੇ ਦੇ ਫਲ ਗਿਨੇ ਸਾਵਣ ਤੇ ਹਾੜ ਤੇ ਸਾਵਣ ਤੇ ਹੈ ਕੀ ਸੋਜੇ ਨਾ ਕਰੇ ਦੁਨੀ ਨੂੰ ਸੋਜੇਸ ਇਹ ਅੱਲਾ ਬਰਬਾਦ करे ना कावां ਨੂੰ ਦੇਖਣ ਹੋਰ ਗਿਆ ਨਾ ਕੀੜੇ ਨਹੀਂ ਪੈ हैं नहीं नहीं देखन ਹੱਥ ਰੱਖ ओए गाले माए कीड़े तो पे खलोते नजर ले ਇਹ ਤਾਂ ਮੈਂ ਹੁਣ ਥੱਲੇ ਹੱਥ ਮਾਰਿਆ ਸਮਝ ਹੀ ਨਾ ਆਈ ਆਂਦੀ आगे पीछे ही तो दिठा जा करो जालमो ਹੁਣ ਦੇਖਣਾ ਕੁਛ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ओए होए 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 चल मैं दवाई चाहिए ने दवाई लेने आ यार हो मार का एक काम बर्बाद की थी पैंद है गर्मी